रेड का इतना बड़ा पीस जो था पीछे जाके सारा गिर गया और शीट के नीचे वो पेस्ट हो गया, मुझसे उठाया भी नहीं गया है और वो इतना वेस्ट हो गया टेक्सचर मेरा, ये सॉफ्ट वाली रेड का। अफसोस हो रहा है, इतनी मेहनत से लिक्विड निकाल के रेड का मैंने वो रेड्स में अपनी रेड में इजाफा किया था कि थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाए, लेकिन वेस्ट हुआ इतना। तो मैं अब जल्दी से वीडियो बना लूँ, ठीक है। ये माइक वगैरह मैं सेट कर लूँ। अच्छा जी, मैंने ना इसकी रेड की सॉफ्ट वाली की बना ली वीडियो, और ये जो टेक्सचर मैं इसको रख देती हूँ वहाँ पे। ये जो साइड से गीला टेक्सचर टूटा था ना मेरा, उसमें से जो थोड़ा सा उठाया गया है वो है, और मैंने क्रिस्पी मिक्स कर देती हूँ। वो तो थोड़ा ये यकीन करें। टेक्सचर बहुत मज़े का इसका, क्रम्बलिंग जो एक फीलिंग होती है, मतलब क्रम्बलिंग फीलिंग जब इसको क्रम्बल करते जो एक टेक्सचर की स्मूथनेस फील होती है ना, वो बहुत मज़े का। इतना पाउडरी और इतना सॉफ्ट, बहुत ज़बरदस्त टेक्सचर है ये मेरा। आई लव दिस टेक्सचर। अगर ये मौसम बारिश वाला ना हुआ कल, तो मैंने इसकी जैसे पहले ब्लैक डर्ट की पोरिंग की थी ना पानी के अंदर, इस तरह से करूँगी इसकी भी। और इस तरह से जिन आपको पसंद है इसकी पोरिंग पानी के अंदर ड्राई, तो सिफ्टिंग करते हुए, तो मैं आपकी रिक्वेस्ट ऐसे दोबारा से ये वीडियो बना दूँगी आपके लिए, ठीक है। तो 3 दिन से कोई वीडियो नहीं डाली है मैंने कहा पता नहीं लोगों ने मिस किया भी है सबने कि नहीं मेरी वीडियोस को, कि रेड ने क्यों नहीं कोई वीडियो अपलोड की। लेकिन मैं तो तड़प रही थी क्रम्बलिंग करने के लिए कि भाई मुझे क्रम्बलिंग करनी है। मेरे हाथ बहुत थके हुए थे, मैंने ऊपर आते सार सफाई की है थोड़ी बहुत, जितनी भी, उससे मेरे हाथ थक गए थे। लेकिन मैंने स्टिल नहीं, मैंने वीडियो बना के ही जाना है नीचे। ये देखिए जी, अब मैं ना सोच रही कुछ वाइट डर्ट की क्रम्बलिंग करती हूँ थोड़ी सी, ठीक है। इसको मैं ज़रा रखती हूँ। मैंने कहा कि ये जो मैंने चंक्स काटे हैं, इसकी मैं जो शेप्स है वो निकालने की कोशिश करती हूँ कि निकल पाती है या नहीं, क्योंकि सिर्फ बारिश का पानी चला गया हुआ है तो पता नहीं। ये देखिए क्रैक जो ना बारिश के पानी से जाने से ना पड़ गए हुए हैं। कोई नहीं, मैं इसको इसी तरीके से रख देती हूँ। इस तरह से ड्राई हो जाएगी ना तो हम इसकी क्रम्बलिंग कर देंगे। फिर जब पूरा टेक्सचर हमारा रेडी हो जाएगा ना, तो हम फिर उसके अंदर ही ना इसको मिक्स कर देंगे। इस साइड वाले को निकाल लेते हैं, ये वाले को इधर कर देते हैं। मेरे पास ना कोई काम नहीं था व्लॉग्स भी करने के लिए, मेरी वजह से बारिशें हो रही, मौसम हुआ था ना तो मेरा दिल नहीं चाह रहा था। मैंने कहा कोई काम करूँगी ना तो ही व्लॉग बनाऊँगी, इस तरह मुझे, ठीक है। अब ये देखिए मैं वो डर्ट लेकर आती हूँ और आपके सामने ना उसको क्रम्बल करके दिखाती हूँ आपको कैसा उसका साउंड है। ये जो चंक्स है ना, इसको मैं ना तरतीब से रख के आती हूँ। आपको ना मैंने एक चीज़ दिखानी थी कि ये देखिए मैंने मुल्तानी मिट्टी का जो उस दिन टेक्सचर क्रम्बल किया था ना, ये स्टेप तो अंधेरा नज़र नहीं आ रहा,
तो ये टेक्सचर जो था ना उसका थोड़ा सा पीस मैंने साइड पे रख के भूल गई थी। मैंने ना जो ट्राई करने के लिए रखा था, जो मैंने क्रम्बल किया था, मैंने कहा था डैम्प है तो हार्ड लग रहा है या कुछ वैसे ही टेक्सचर हार्ड है। तो थोड़ा सा पीस मिला, मैंने कहा देखती हूँ ये फुल ड्राई है, तो इसको क्रम्बल करके देखती हूँ, ये हार्ड है ये सॉफ्ट है। ये तो बिल्कुल सॉफ्ट है, देखिए। मतलब कि अगर मैं उसको छोड़ देती तो अच्छे से ड्राई हो गया तो सॉफ्ट ही रहता है ये, जैसे ये वाला है। मुझे दोबारा मेहनत नहीं करनी पड़ती। इसमें थोड़े थोड़े चंक्स हैं, ये देखिए मुल्तानी मिट्टी के पत्थर है शायद, बट हाल ये सॉफ्ट है। लेकिन अब जो मैंने इसको वाटर में दोबारा से ऐड करके इसको लिक्विडी बिल्कुल बना के अच्छे से फिर सेट करके रखा है ना, तो ये बिल्कुल जो ज़रा सी सख्ती भी सीमेंट की थी ना अंदर वो निकल गई होगी खुले पानी में। ये देखिए अब मैं आपको ना वो जो न्यू डर्ट है मेरी वो क्रम्बल करके दिखाती हूँ, उसका साउंड आपने बताना कैसा लगा आपको। अच्छा, ये तो टेक्सचर जो थोड़ा सा डैम्प है, इसको मैं साइड पे रख दूँगी। मैं कोशिश करूँगी अगर कल तक मुझे इसकी धूप निकली या परसों तक जो भी बारिश ना हुई तो ये ड्राई हो जाएगा, तो मुझे पता चल जाएगा। इतने छोटे पीसेस जो है ना वो जल्दी ड्राई हो जाते हैं बनिस्बत बड़े पीसेस के, उनको थोड़ा टाइम लग जाता है। जैसे आजकल बरसात टाइप मौसम है, नमी रहती है हवा में, तो चीज़ें जो ना जल्दी ड्राई नहीं होती हैं। खैर मैं आपको डर्ट क्रम्बल करके दिखाती हूँ, ठीक है। और ये टब में जो टेक्सचर इसको साइड पे कर देते हैं। ये मैंने सिफ्ट करके टेक्सचर, एक मिनट, सिफ्ट करके टेक्सचर रखा था, तो मैं नहीं चाहती हूँ कि ये जो मैं न्यू वाला कर रही हूँ क्रम्बल इसके अंदर मिक्स हो जाए, क्योंकि इसमें थोड़े से चंक्स हार्ड है, क्योंकि इतना आइडिया नहीं मुझे इस डर्ट का। तो ये क्रम्बल करके देखते हैं। मतलब मज़े का टेक्सचर है क्रम्बलिंग करने वाइज। फर्स्ट टाइम इसको ड्राई बस क्रम्बल कर रही हूँ। पहले तो मैंने दिखाया था वो, ये देखिए येलो डर्ट जो मेरी है, बड़ा मज़े का साउंड लगता है। जैसे एक चैनल है, मैं उनकी वीडियोस देखती हूँ, जब मुझे कभी मौका मिले टाइम मिले मैं देख लेती हूँ थोड़ा बहुत। जब स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं तो वीडियोस सामने आ जाती हैं। वो क्या नाम है उनका चैनल का, अनप्लेन एक्स, नहीं क्या था, अनप्लेन एक्स, है मैं नाम ही भूल गई हूँ। मतलब उनका कुछ इस तरह से ही चैनल का नाम है। उनके जो जिम चौक का साउंड है वो मुझे बहुत मज़े का लगता है। इतनी ज़्यादा वैरायटी जिम चौक के टेक्सचर्स की है, नाम इतने ज़्यादा हैं। मुझे तो लगता था कि जिम चौक बस एक ही बस जिम चौक है, लेकिन उसमें कौन कौन से नाम और कौन कौन सी वैरायटी है ना, ये तो उनके चैनल की वीडियोस में देखती हूँ ना। डाइट जिम चौक्स जो उन्होंने रिसेंटली उनका 300K सब्सक्राइबर हुए, शायद आपको आइडिया हो गया कि मैं किसका नाम ले रही हूँ, क्योंकि काफ़ी फॉलोअर्स हैं उनके, सब्सक्राइबर्स हैं, तो वो जानते ही होंगे। अनप्लेन जेनेक्स स्मार्ट सॉरी मुझे नाम नहीं उनका आ रहा है चैनल का याद। तो ना उनके टेक्सचर का साउंड इस तरह का लगता है, जो ये जो डर्ट है ना जिससे मैं क्रम्बल कर रही हूँ, बहुत मज़े का साउंड है इस टेक्सचर का। चाहे हार्ड है, लेकिन जब बंदा फारिग बैठा होता है ना और बातें कर रहा होता है तो तब ऐसा टेक्सचर क्रम्बल करने का मज़ा आता है। आपको वीडियोस के अंदर ऐसा टेक्सचर क्रम्बल करने को देखने को मिले ना तो आप तो इरिटेट हो जाओ, लेकिन व्लॉग के अंदर ऐसे टेक्सचर की क्रम्बलिंग जो होती है ना मज़े की लगती है। मैं वो जो बाकी टेक्सचर है ना कल अगर इंशाल्लाह ताला मौसम सही रहा ना तो मैं फिर उसकी वाटर क्रम्बलिंग करूँगी, ठीक है। न्यू डर्ट की जो मेरी है अभी फिर इसलिए मैं थोड़ा सा कर रही हूँ क्योंकि अंधेरा होने वाला हो गया शुरू, और मैं चाह रही हूँ कि मैं जल्दी से वीडियो एडिट करके ना अपलोड कर दूँ। लाइट बहुत जा रही है बार बार,
और लाइट की वजह से ना कोई काम नहीं बंदा सही से कर पाता है, स्पेशली वीडियोस वगैरह जो होती हैं ना वाईफाई से अपलोड करनी होती है, और वाईफाई जब बार बार बंद हो रहा तो काम वहीं पे स्लो। आपने बताना आपको टेक्सचर का साउंड कैसा लगा। इतना लाइट है पकड़ने में, मैं इसको तोड़ी हूँ तो आपको इसकी हार्डनेस नज़र आ रही होगी कितनी हार्ड है ये, और इस क्रम्बल करते हुए कितनी एफर्ट लग रही होगी। ये डर्ट स्टार्टिंग में ऐसे ही होती है, ये फर्स्ट टाइम में नहीं तैयार होके एकदम सॉफ्ट हो जाती, किसी की हो भी जाती है बाय चांस। मैं हालांकि इस टेक्सचर को बनाती आई हूँ, लेकिन फिर भी मुझे इतना आइडिया नहीं है कि ये पहली बार में ही सॉफ्ट होगा। फर्स्ट टाइम नहीं होता है, लेकिन सेकंड टाइम जो सीमेंट अंदर डाला होता है उसकी सख्ती जब हम पानी में डाल के मिक्स करके रखते हैं ना वो ख़त्म हो जाती है। एक पीस और लेकर रखती हूँ, फिर ब्लॉक बंद करती हूँ मैं, ठीक है। मैं एक और पीस करती हूँ। ये वाला पीस जो था नीचे वाली डर्ट का है, और ये वाला जो है ऊपर वाली डर्ट का पीस है। नीचे वाली डर्ट जो यानी जो मैंने इसको पाउडर किया था तो वो मे भी हार्ड हो। ये टेक्सचर क्रम्बल करके ब्लॉक एंड करती हूँ, ठीक है। ये ना हार्ड ही है ये वाला जो है। अगर वो टेक्सचर मैंने ना वाटर क्रबिंग की तो मैंने उसका ज़मीन पे जैसे पहले क्रश करके मैंने पाउडर बना लिया था, उस तरह ही कर लूँगी इसको। आपको वीडियो अच्छी लगी थी मेरी क्रशिंग और पोरिंग वाली, तो मैं दोबारा उसी तरह से बनाऊँ। तो चलिए जी, ये था आज का व्लॉग, उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा। तो मिलेंगे इंशाल्लाह ताला कल के व्लॉग में। अभी के लिए मैं आपसे लूँगी इजाज़त, और बताइएगा अब लाजमी आपकी ईद कैसी गुजरी, और ईद पे क्या क्या किया आपने स्पेशल, सो के गुजारा या घूम फिर के। तो लाजमी वीडियो जो भी मेरा ब्लॉग देखें इधर तक पहुंचा तो लाजमी सवाल का जवाब दे अगर ज़रूरी लगे। चले हम एंड कर रही हूँ, ठीक है। खुदा सा ख्याल रखिएगा, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।